पर जी ये मशीन किस काम में लगती है? ये मशीन परमा भरने का काम करती है। ये नदियाँ भरती है परमा परमा यहाँ पर अमृतसर में परमा बोलते हैं। अच्छा, परमा ऑटोमेटिक चल रही है मशीन। इसमें कितना खराबी था? बहुत खराबी था, बहुत ज़्यादा खराबी था। ये तीनों मशीनें बहुत खराब है। ये तीन मशीनें हैं, तीनों मशीनें खराब। अच्छा मोहित जी, मुझे को एक बात बताइए, आपको कितना एक्सपीरियंस है इस मशीन के बारे में? इसको हमें 22 साल हो गए काम करते हुए। अगर कोई भी मशीन कबाड़ा भी होगा तो आप कितना हो कबाड़ा होगा, हमको सामान चाहिए, हमको ऑटोमेटिक बना देगा। ठीक कर देगा। बिल्कुल भी ऑटोमेटिक बनाएगा, हमको स्पेयर पार्ट चाहिए हमें। जी सर, ये है परना वाली मशीन। अगर इस मशीन की रिपेयरिंग करवाना चाहते हैं तो इस मॉनिटर के साथ कांटेक्ट नंबर मैं आपको दे दूंगा स्क्रीन पे, तो इस मॉनिटर के साथ कांटेक्ट कीजिएगा। और मॉनिटर जी, और बताइए इस मशीन के कुछ बारे में। ये मशीन टाइम बचत करती है, मशीन का काम यही इसका है। इसका मतलब कि कितना बचता है? हैं? इसमें बचत कितना है? बहुत बचत है, टाइम बचत है बंदे का। क्या बोलते हैं अपना अपना बेस्ट नहीं जाती है, धागा बेस्ट नहीं होता है, खराब नहीं होता है, एकदम चकाचक। एकदम फर्स्ट क्लास चलता है हमारे लिए। जी सर, ये है मशीन, ये हमने मास्टर बार से मंगवाया है। ये पुराना पूरा बैठा हुआ मशीन था, उसके बाद ये मास्टर जी हमने बुलाया तो ये इसने चलो आज कर दिया। चलो थैंक यू मास्टर जी।